हेलो फ्रेंड्स, रॉन गेमर आप लोगों का स्वागत है। मैंने और गेमर डाला है। तो गाइस, ये मेरी पहली वीडियो है, तो सबसे पहले मैं ये बताता हूँ, जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं सबसे पहले लाइक कर दीजिए। मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो मेरे आप कीज देख रहे हैं, पैसे देख रहे हैं, ये वाला वर्जन मैंने अपने पैसे से खरीदा है, परचेस किया है। तो गाइस, अभी अगर आप लोगों को खरीदना हो तो ये वर्जन आप गूगल प्ले से खरीद सकते हो। देखो हमारा कितना, इतने सारे हम पावर बूस्ट ले सकते हैं इसमें। तो गाइस, अभी मैंने ये चैनल स्टार्ट किया तो सबसे पहले तो मुझे आप सब्सक्राइब दे दीजिए। मुझे पता नहीं ये चैनल बहुत फेमस होगा या नहीं, पर प्लीज आप लोग सब्सक्राइब दे दीजिए ताकि ये चैनल बहुत फेमस हो जाए, क्योंकि मैं अभी अभी स्टार्ट कर रहा हूँ ये बनाना। हम आज पहली वीडियो में आपको दिखा रहा हूँ सबवे सर्फर्स की। अ, वैसे तो मैं पबजी लाइट भी खेलता हूँ बहुत सारी, उसकी भी मैं आपको गेम प्ले दिखा सकता हूँ। पर पबजी राइड अभी मैं खेल नहीं रहा हूँ। अगली बार शायद मैं पबजी राइड खेल सकता हूँ। अरे यार, अभी अभी खेला ही नहीं है। कभी ज्यादा खेला नहीं है, मैंने बहुत कम खेलता हूँ। महीने में ज्यादा से ज्यादा 10 बार खेल लेता हूँ। ओह, और ये बहुत बुरी हो गई है। गाइस, मैं पबजी मोबाइल खेलने का मैंने इसलिए नहीं बोला आपसे, बिकॉज पबजी मोबाइल में चीट होती है, हैकर्स बहुत आते हैं, तो वो उसमें हमारी गड़बड़ हो जाती है। हम्म, अभी मैं ज्यादा फेमस भी नहीं हूँ। ओह, मुझे लगा मैं गिर जाऊंगा, मर जाऊंगा। ओह, 200 रुपीज मैं एक गेम, मैं फर्स्ट रन में 1000 रुपीज तो कर ही लेता हूँ। अभी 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 खेलेगा। ओ ओ ओ, ये बहुत सही है। मेरे पास स्केटबोर्ड भी बहुत अच्छी वाली है गाइस। मैंने क्योंकि ये वर्जन खरीदा, मैं आपको स्केटबोर्ड दिखाना ही भूल गया था। बस आप देख लीजिए, ये स्केटबोर्ड कितनी अच्छी है। और बस अब पूरी स्केटबोर्ड खरीदी क्योंकि मैंने ये वर्जन इंस्टॉल कर लिया है। तो अब हम दूसरी स्केटबोर्ड से भी खेल सकते हैं। ओ, पावर बूस्ट मिल गया। यस। अरे यार, ये इतनी मुश्किल से स्केटबोर्ड यूज करते हूँ मैं। अभी अभी खेल रही हूँ सब ज्यादा, अभी ज्यादा खेलने का टाइम नहीं मिलता, तो मैं भूल गया कि कैसे खेलना है। इसे क्या कहते हैं वैसे, मैं भूल गया था। हाँ, मैग्नेट, मैग्नेट होता है, चुंबक कहते हैं। जब फिर मर गया तो मुझे ना ट्वेंटी पे चल जाएगा। ये बात बहुत तेज जा रहे हैं हम लोग। ओ नो, गलती से मैंने ऊपर जाने का बटन दबा दिया था। अब तो मजा आएगा। हम्म, इसमें वो क्रिसमस की एक न्यू अपडेट आई है। ये वही अपडेट है, ये वही अपडेट है क्या, या ये विंटर की अपडेट आई है? गाइस, अभी मैं पहली वीडियो बना रहा हूँ, तो आप कमेंट्स कर लीजिएगा, मैं और भी गेम खेलूंगा। अगर आप लोग कमेंट्स करेंगे, मुझे बताएंगे कि मैं कौन सा गेम खेलूँ, तो जरूर खेलूंगा मैं। सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पता नहीं आज मैं कितने सब्सक्राइब करते हैं। ओ नो, तो क्या छूट गया यार मेरा। स्केटबोर्ड गई, आपने थोड़ा टेंशन नहीं। जब हम बस स्केटबोर्ड जाती है, हम वैसे ही एकदम से नहीं ले पाते थे। नहीं, मैंने तब लगाई थी। चीट हो रही है मेरे साथ। हम्म, ये वर्जन खरीदे हुए थोड़े बहुत पैसे गए मेरे। और गाइस, अगर आप लोग भी ये वर्जन खरीदेंगे तो आपको मिल जाएगा। वैसे मेरा एक भाई है, मेरे बड़े भाई है एक, बड़े भाई, वो भी मेरी वीडियो बनाएंगे सबकी, बहुत गेम की अभी वो बना ही रहे होंगे।
रियल भाई है मेरे। अरे ये बहुत काम की चीज है। अब मैं नहीं मांगूंगा, अभी इसके बोर्ड अब नहीं मांगी, पूरी खत्म करके ही रहूंगा अब तो मैं। मतलब वो 101 में नहीं खत्म करेंगे, वैसे भी खत्म कर लेंगे। ये बात 34 हो गया बस, हाफ के ले लिए 24 से ज्यादा। हाँ भाई भाई, आवाज में आ रही वो भी बनाएंगे अभी। हम्म, बच्चे थोड़ा और आगे जाके। और लोग क्या हो रहा है? को भूत कहते हैं क्या? ए, तो चाहिए मुझे। 30 ठीक है ओ बंदे ये बात, अपना सबका स्कोर तोड़ दूंगा। और ये ट्रेन देख रहे हो गाइस, कितनी फास्ट जा रही है। आप थोड़े ओ नो, स्पीड तो मेरी बड़ी तेज है। ये ले रहा हूँ। नहीं यार, ये चुम्बक की टुकड़ा, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा कि कैसे खेलना है। मेरे पास अब कुछ भी नहीं होगा, बोर्ड तो मिल सकती है। ओ नहीं, घंटा मिल गया भाई। देखा गाइस कैसे मिला वो हमें, टूटने ही वाला था। भाई भाई, भाई भाई क्या खेल रहे हो आप? मुझे नहीं खेल रहे। गाइस मैं पबजी लाइट भी अभी खेलता हूँ, मैं एज का हो गया हूँ उसमें। हाँ जरूर, हम लोग पबजी लाइट खेल सकेंगे, टाइम मिलेगा तो जरूर खेलेंगे हम पबजी लाइट। पर अभी तो ये पहली वीडियो को ही आप सब्सक्राइब कर दीजिए। तो देखते हैं पहली वीडियो में हमें कितने सब्सक्राइब मिलते हैं, अगर 1 सब्सक्राइब भी मिल गया तो बहुत ही बड़ा काम होगा। नहीं, हंट भी छूट गया मेरा। ओ नो, मैं मर ही गया। अब मैं, ओ नो। तो गाइस अभी मैं थक गया हूँ, तो अभी के लिए बस इतना ही। अब मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में, देखते क्या करेंगे। ओ, ओ 3 हैट्रिक। तो अब हम मिलेंगे अपनी, ओ 4, अब मुझे बोलने ही नहीं दे रहे। अब हम मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में, देखिए मैं बनाऊंगा पबजी लाइट, मुझे स्माइल भाई बनाऊंगा मैं। तो guys, अभी तो आप लोग सब्सक्राइब करिए, देखते हैं मुझे कितने सब्सक्राइब मिलते हैं। भाई कितने सारे मिले मुझे, बहुत अब नहीं चाहिए मुझे, अब नहीं चाहिए मुझे। ये फाइनली खत्म हुए। बस अब मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में, जो खेलूंगा मैं पबजी लाइट। अभी के लिए गुड बाय, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए।